हो तो उस खांसी का एक ही इलाज है, और वो है लौंग पीपर, जिसको पीपली भी बोलते हैं। इस ये बहुत ही कम पैसे में आपकी खांसी की जो दवाई बनेगी, उस दवाई से आपकी खांसी देखिएगा 2-3 दिन में ही चली जाएगी। और इसको कैसे खाना है, कब खाना है, ये सब मैं आपको अपने वीडियो में बताऊंगी। 2 नुस्खे बताऊंगी, और आई एम श्योर आपको किसी भी तरह की खांसी से राहत मिल जाएगी और आप इस खांसी से निजात पा जाएंगे। क्योंकि खांसते खांसते हमारे सीने में, हमारे पेट में, हमारी पूरी बॉडी में, सिर में दर्द होने लगता है। तो उसका इलाज यही है, और बहुत ही कम पैसे में बन जाती है और बहुत ही कारगर है। मुझे भी खांसी थी और मेरी खांसी किसी भी तरीके से, कई तरह के सिरप पीने के बाद भी नहीं जा रही थी, तो मैंने इसी से अपना इलाज किया, और इसीलिए मैं अपना वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ताकि और भी जिसको खांसी हो और जिनकी खांसी किसी तरीके से ठीक नहीं हो रही हो, तो वो ये इलाज को, होम रेमेडीज़ है जो हमारे दादी नानी के समय से चली आ रही है, जो कि कारगर इलाज है, और हम लोग इसको ना करके और दूसरे तरह के सिरपों का यूज़ करते हैं, और फिर आखिरकार हमको इन्हीं चीज़ों से फ़ायदा मिलता है। तो क्यों ना हम इन्हीं चीज़ों से अपनी खांसी को ठीक करने का इलाज किया जाए। चलिए चलते हैं, बनाते हैं होम रेमेडीज़। ये देखिए, ये हैं लौंग पीपर, जो कि मार्केट में आराम से मिल जाते हैं और 10 रुपये में कितने सारे आ जाते हैं। ये जो दवाई बनेगी ये आपकी 2 या 3 रुपये में ही बन जाएगी। तो इनको सबसे पहले हम तवे पे या कढ़ाई में भूंज लेते हैं। गरम तवे पे हमको इसको डाल के अच्छे से भूंजना है, और भूंजने से ये इसका मॉइस्चर चला जाएगा और ऊपर से ये फूल जाएंगे। जब ये फूल जाएंगे तो पिसने में भी आसानी रहेगी, और हमको इसको भूंज कर ही यूज़ करना है। खांसी में तभी राहत मिलेगी। आप चाहे तो कढ़ाई में, तवे पर, किसी भी चीज़ पर इसको अच्छे से भूंज सकते हैं। ये देखिए, ये भूंज रहे हैं हमारे और फूल भी रहे हैं। फूलने से ये पीसने में आसानी हो जाएगी, और मैं इतना ही ले रही हूँ। आप चाहे तो इससे ज़्यादा क्वांटिटी लेकर भी इसको भूंज कर पीस कर रख सकते हैं। जब भी ज़रूरत हो तुरंत इसको शहद में डाल के आप इसका यूज़ कर सकते हैं। भूंजने के बाद अब हम इसको ठंडा करेंगे, फिर इसके बाद हम इसको पीसेंगे। अब देखिए, ये ठंडा हो गया है और अब हम इसको पीसेंगे। अब हम इसको खलबट्टे में पीसेंगे। आपको बारीक महीन करना है, और आपके पास ज़्यादा क्वांटिटीज़ की होगी तो आप इसको मिक्सर में भी पीस सकते हैं। इसको हमने भूंज लिया है, इसलिए ये आसानी से कुट रहा है, और हम इसको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में कर लेंगे। अब देखिए, पिस गई है। मैं आपको इसमें निकाल के दिखाती हूँ। आपको देखिए कितना बारीक आराम से पिस गया है। और अब हम इसकी मात्रा बताते हैं कि किसको किस तरह लेनी है। छोटे बच्चों को हम लगभग 1 चुटकी इतना, और अगर 10 साल से ऊपर के लोग हैं तो उनको ये 2 चुटकी, इस तरह से इतना ही पाउडर हमको इसमें लेना है। और इसको चाहे तो आप गर्म पानी के साथ भी पी सकते हैं, और चाहे तो आप शहद के साथ, जितने में ये अच्छे से घुल जाए उतना शहद लेकर इसको खा सकते हैं। अब देखिए, इतनी हम इसमें शहद ऐड करेंगे, और शहद ऐड करने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमको खाने के बाद ही लेना है। जब आप खाना खा लेंगे उसके बाद ही आप इसको लेंगे। दिन में 2 बार, रात को सोने से पहले भी आप इसको ले सकते हैं 1 बार। और इसको खाने के बाद आप 1-2 घंटे तक ना कुछ खाइए ना कुछ पीजिए, और देखिए कैसे 2-3 दिन में आपकी किसी भी तरह की खांसी छूमंतर हो जाती है। मैंने इस्तेमाल किया है, आप भी इसको इस्तेमाल करिए। आई एम श्योर आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। फ़ायदा हो तो ज़रूर प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइएगा। अब चलते हैं दूसरा नुस्खा। आपकी किसी भी तरह की खांसी में ये कारगर होगा। बहुत ही सस्ती और बहुत ही आसानी से तैयार होने वाली होम रेमेडीज़ है, घरेलू नुस्खा है जो पुराने समय से चला आ रहा है। तो प्लीज़ आप इसको ट्राई करिएगा और आप अपनी खांसी से निजात पा जाएंगे, ये मुझे भरोसा है। अब हमारा दूसरा खांसी के लिए घरेलू नुस्खा है। सबसे पहले तो 1 गिलास हमको गर्म पानी लेना है। आप जितना गर्म पानी ले सकते हैं उतना ही, जितना आप सहन कर सकते हैं, ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। 1 गिलास गर्म पानी लेंगे, और ये है सेंधा नमक। हमको नॉर्मल आयोडाइज नमक नहीं लेना है, सेंधा नमक लेना है। वो भी कितना लेना है, इसकी क्वांटिटी आप देखिए,
3 चुटकी नमक ही हम इसमें डालेंगे, उससे ज़्यादा हमको यूज़ नहीं करना है। हर चीज़ का ज़्यादा नुकसान करता है, अति सर्वत्र वर्जते, तो हर चीज़ की अति नहीं कि नमक है तो कितना भी डाल लो। और इसके बाद हमको लेना है हल्दी आपको सिर्फ 1 चुटकी ही लेनी है, उससे ज़्यादा नहीं। सिर्फ इतनी ही हल्दी में हमारा ये घोल जो है वो किसी भी तरीके की खांसी में फ़ायदा करेगा। आपको इसको अच्छे से घोल लेना है। घोलने के बाद ये देखिए इस तरह से ये तैयार हो जाएगा और आपको इसको दिन में 2 या 3 बार, सुबह दोपहर शाम, आपको इससे गरारा करने हैं। और आई एम श्योर किसी भी तरह की आपकी खांसी होगी, सूखी खांसी होगी, उससे आपको जल्दी ही राहत मिलेगी। और मेरे नुस्खे आपको फ़ायदे ज़रूर करेंगे, क्योंकि ये मैंने खुद आजमाया है, इसलिए आपको आज ये वीडियो पे बता रही हूँ। तो आप लोग ट्राई करिए, और आपके घर में छोटों को, बड़ों को, किसी भी उम्र के लोगों को खांसी हो तो ये दोनों होम रेमेडीज़, चाहे आपका ये लॉन्ग पीपल का ये शहद के साथ ये चटनी टाइप की हो इसको, या फिर ये गर्म पानी वाला, इसको आप प्लीज़ ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए आपकी खांसी कितने दिन में गई। आई एम श्योर 2 या 3 दिन लगभग आपकी खांसी चली जाएगी, ये मेरा वादा है, और आप ट्राई करिए। धन्यवाद फॉर वॉचिंग। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।